क्या आपके बेबी को भी विंटर्स में फ्रीक्वेंटली कोल्ड एंड कफ हो जाता है? तो आपको एक बार ये तेल बना के ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसके लिए आपको 2 चम्मच सरसों के तेल में 3 से 4 लौंग, 2 से 3 लहसुन कटे हुए और 1 चम्मच अजवाइन डाल के अच्छे से इसको हीट करना है। इसको जब तक हीट करना है जब तक कि ये लहसुन जो है वो ब्राउन कलर का ना हो जाए। एक बार जब ये ब्राउन हो जाए तो पहले आप इसको ठंडा कर लीजिए, फिर आप एक एयर टाइट बॉटल में भर के इसको रख लीजिए। अब इस तेल को हर रात को अपने बेबी के पैर में और हाथ में और थोड़ा सा बैक में रब करके अच्छे से मालिश करिए। उसको कोल्ड एंड कफ से तो रिलीफ मिलेगा ही, प्लस उसको नींद भी बहुत अच्छी आए।